दोस्तों यार ये मम्मी जो है ये आज इतने जोर जोर से खर्राटे क्यों ले रही है कि बाहर तक आवाज आ रही है। आ रही है ना दोस्तों, देखो आवाज तेज तेज खर्राटों की। मम्मी तो यहाँ है, खर्राटे तो नहीं ले रही मम्मी। इधर कौन है फिर खर्राटे ले रहा जो? अरे लोमड़ी, तू ले रही थी खर्राटे तो। अरे सोने दे, मैं कहाँ ले रही खर्राटे। अबे मेरे पास प्रूफ है, मैंने अभी तेरी रिकॉर्डिंग बनाई है, इसमें तू ही ले रही है खर्राटे। यहाँ क्यों सो रहा है? पर का सॉफ्ट टेडी बियर का बच्चा ही है। चल, ज्यादा लाड़ पे आ गया तू। आती हूँ तेरी बैंड बजाने।